Good morning, students. Yesterday we started the lesson, The Treasure Within. And this story is all about Hafiz contractor, the architect, a well-known architect. And as you can see that he was poor in mathematics. His mathematics was not good and he had nightmares having examination and he did not know anything. Okay, so come to page number 26. So Bella asked him, tell us about your earliest memories in school. Mujhe apne bare mein, apne school memories ke bare mein bataiye. Hafiz conductor started saying, in the first and second year I was a good student. And after I reached the third standard, I simply lost interest and I never studied. क्या हुआ अब यहाँ पर? That in class 1 and 2, he was a good student. Most of the students are good in their nursery, KG and class 1 and 2. But in third standard, he lost his interest in studies and he never studied. I used to be interested in games, running around, playing jokes and pranks on others. I would copy in class during exam times. I would try to get hold of the examination paper that I had been prepared and study it, as I could not remember things that had been taught to me in class. However, later one sentence spoken to me by my principal changed my life. He had very strange habits that you should not adopt. वो games में, running में, इधर उधर दौड़ने भागने, दूसरों का मजाक बनाने में, pranks करने में, मस्ती करने में busy रहता था. Then he used to get hold of the examination paper even. क्वेश्चन पेपर की को चुराने की कोशिश करते और उनको पढ़ लेता. देन ही कुड नॉट रिमेंबर द थिंग्स दैट हैड बीन टॉट टू हिम इन द क्लास. जो उनको पढ़ाया जाता वो तो उन्हें याद ही नहीं रहता था. देन वन डे हिज प्रिंसिपल टोल्ड हिम समथिंग दैट चेंज हिज लाइफ. व्हेन I approached my 11th standard, the principal called me and said, look here son, so I have been seeing you from day one, you are a good student, but now you never studied. I have taken care of you till today, now I can no longer take care of you, so you do it yourself. When he reached to 11th class, the principal called him and said, principal ne bulwaya aur kaha ki dekho beta, from day one I took care of you, but now it is not possible for me. I cannot go along with you now onwards, so do take care of yourself from today itself. मैं अब तुम्हारी देखभाल नहीं कर सकती, तुम्हें खुद करनी पड़ेगी. ही टॉक्ड टू मी फॉर 5 मिनट्स. 5 मिनट तक प्रिंसिपल ने उनसे बात की. यू डोंट हैव योर फादर. नाउ सी द कोटेशन मार्क्स. द वर्ड्स स्पोकन बाय द स्पीकर प्रिंसिपल आर रिटन एज इट इज. यू डोंट हैव योर फादर. योर मदर हैज वर्क सो हार्ड टू ब्रिंग यू अप एंड पेड ऑल योर फी all these years, but you have only played games. Now you should rise to the occasion and study. What did he say? That you don't have your father. Principal ne kaha ki tumhare father nahi hai. Your mother had struggled hard to bring you up. Tumhe bada karne mein, palne mein tumhari maa ne badi mehnat ki hai, kadi mehnat ki hai. And for those years you just played and wasted your time. Now you should rise to the occasion. Means ab tumhe ab samay aa gaya hai ki tumhe responsibility apni samajhni hogi.
और पढ़ाई शुरू करो। राइज टू द ओकेजन मतलब कि अब अपनी जिम्मेदारी संभालने का समय आ गया है। आई यूज टू बी अ वेरी गुड स्पोर्ट्स मैन, आई हैड बीन द सीनियर चैम्पियन फॉर सो मैनी ईयर्स एंड आई वॉज ऑल्सो द क्रिकेट कैप्टन। आई यूज टू प्ले एवरी गेम बट दैट ईयर आई डिड नॉट स्टेट आउट ऑफ द ऑन टू द फील्ड। ही वॉज अ वेरी गुड स्पोर्ट्स पर्सन, ही हैड बीन द सीनियर चैम्पियन फॉर सो मैनी ईयर्स, सीनियर चैम्पियन था कई सालों से, मतलब इतना अच्छा स्पोर्ट्स पर्सन था दैट ही यूज टू विन द चैम्पियनशिप। ही वॉज ऑल्सो द क्रिकेट टीम्स कैप्टन, ही यूज टू प्ले नियर अबाउट एवरी गेम, सब गेम खेलता था। बट दैट ईयर ही डिड नॉट स्टेप आउट ऑन टू द फील्ड, उस साल जो लास्ट ईयर था उनका, फील्ड के बाहर नहीं गए, घर से बाहर उन्होंने कदम नहीं निकाला, फील्ड पर तो जाना दूर की बात है। ही डिड नॉट गो टू द फील्ड एंड डिड नॉट स्टे आउट ऑफ हिज हाउस। आई वुड गो फॉर प्रेयर्स एंड ऑल आई वुड डू वाज ईट एंड स्टडी। आई नॉर्मली यूज इट टू कॉपी एंड पास बट आई रियलाइज दैट वंस आई वॉज इन SSC आई कुड नॉट डू दैट। अब वो प्रेयर करने लगा था, अब सिर्फ या तो खाना खाना या पढ़ना। ही मेड ओनली टू थिंग्स, ही अडॉप्टेड ओनली टू ऑब्जेक्ट्स इन हिज लाइफ दैट वर ईदर टू ईट और टू स्टडी। बस दो ही काम थे उसकी लाइफ में, या तो पढ़ना या खाना, बस और कुछ काम नहीं। सो ही स्टार्टेड स्टडिंग हार्ड एंड ही रियलाइज अर्लियर ही यूज टू कॉपी, क्या करते थे वो, नकल करते थे, कॉपी करते थे, क्वेश्चन पेपर जुगाड़ करते थे। एंड ही रियलाइज दैट इफ ही रीचेज इन SSC सीनियर सेकेंडरी एग्जामिनेशन ही वुड नॉट कॉपी। सो ही हैड टू स्टार्ट द स्टडी एंड ही प्रिपेयर्ड हिमसेल्फ सो हार्ड दैट द रिजल्ट्स वर टू बी कमिंग। When I got a second class 50% in my SSC, my principal said, "Son, consider yourself as having got a distinction. This is my memory of my school days." इतना पढ़ने के बाद भी कितने आए, 50%। But his principal called him and said, "Son, think, imagine that you have scored a distinction. Distinction marks लाने का मतलब होता है 75%. So he asked him that consider yourself to have got more than 75%. And he remembered such days of his school life. I did lots of other things. See, as far as my things are concerned, I can't remember. I forget things very easily. To remember, I have to see things as a photograph. I read a book and I can remember the matter as a photograph, but not through my mind. That is how it works. और एक अच्छे आर्किटेक्ट की सबसे बड़ी स्किल यही होती है, कैसे कि उसने, वो बता रहे हैं कि मैंने बहुत सारे काम किए और जहाँ तक मेरी चीज़ों का सवाल है, मुझे याद नहीं कि मैंने क्या क्या किया। आई फॉरगेट थिंग्स ईजी, बहुत चीज़ें जल्दी भूल जाता हूँ। और याद रखने के लिए मेरी एक ही टेक्निक है, क्या है वो, आई हैव टू सी थिंग्स एज अ फोटोग्राफ, किसी भी चीज़ को मैं फोटोग्राफ की तरह देखता हूँ, एज अ फोटोग्राफ। टू रिमेंबर द थिंग आई यूज टू रिमेंबर द थिंग्स एज अ पिक्चर, एज अ फोटोग्राफ। मुझे, मैं बुक पढ़ता हूँ और अगर कोई मैटर मुझे याद करना है तो मैं उसे पिक्चर की तरह लर्न करता हूँ, नॉट थ्रू माई माइंड, दिमाग से मैं रटता नहीं हूँ किसी चीज़ को। आई जस्ट रिमेंबर द मैटर एज अ फोटोग्राफ। और यही तरीका था मेरे लिए चीज़ें याद करने का।
Now Bella asked him, when you were in school, you were doing badly. Did the teacher pull you up and how did you feel? Now, what did she ask? कि जब आप स्कूल में थे और जब आपकी परफॉर्मेंस बुरी थी तो क्या टीचर्स आपसे कैसा बिहेव करते थे? Pull you up, it is a phrase and it is used to ask that how did they behave with you? क्या आपकी खिंचाई होती थी, मतलब खिंचाई मतलब क्या आपको सजा मिलती थी? एंड हाउ डिड यू फील? आई नेवर फेल्ट एनीथिंग ऑन बीइंग पुल्ड अप. आई यूज्ड टू बी सो इंटरेस्टेड इन प्लेइंग. आई वुड रिसीव अ कैनिंग एवरी वीक. जस्ट इमेजिन दैट टीचर के पुलिंग अप करने का, समझाने का, मारने का कोई असर नहीं होता था मुझे, और मुझे उसका असर ही नहीं होता था. आई नेवर फेल्ट एनीथिंग ऑन बीइंग पुल्ड अप. मुझे अगर कोई डांटे मारे मुझे कोई असर ही नहीं होता था, कुछ महसूस नहीं होता था. मैं तो सिर्फ खेलने में इंटरेस्टेड था. आई वुड रिसीव अ कैनिंग एवरी वीक. हर हफ्ते में मुझे मार पड़ती थी. कैनिंग मतलब छड़ी से या स्केल से मार पड़ना. व्हेन बेला आस्क्ड हिम व्हेन यू न्यू दैट यू हैड इनकर्ड द रेथ ऑफ योर टीचर बाई नॉट डूइंग योर होमवर्क और बाई बिहेविंग बैडली. When you knew you would get a caning, what was the state of your mind? क्या पूछ रही है वो? That caning means punishment. So write the word meanings which are given on the page. So she asked him that when you were not doing your homework, when you were not obeying them, they must be very angry on you. Incurred the wrath of your teacher, मतलब कि you must have made your teachers furious. तुम आपकी वजह से आपके teachers को बड़ा गुस्सा आया होगा. And when you knew you would get a caning, what is the state of your mind? और जब आपको पता था कि जब आपको मार पड़ेगी, caning होगी, punishment मिलेगा, scale से मारा जाएगा, उस समय आप क्या सोचते थे? What was the state of your mind? State of mind, हफीज का जवाब था, just lift up the hand and they would cane you. It would hurt badly and then I would have to forget about it. Because I would want to go and play. That's all. क्या वो क्या कह रहा है? क्या state of mind? क्या सोचना? बस जैसे टीचर ने बोला हाथ आगे कर देना, और जब वो मारते स्केल तब दर्द होता था. It would hurt badly. But after that everything was over and I would forget about it. सब कुछ भूल जाता था मैं. लेकिन because reason क्या था? Why did he forget? Because he would want to play and play only. He would want to go to play only. उसे सिर्फ खेलना होता था. You never felt insecure or threatened? Bella asked him, क्या आपको कभी insecurity या threatening महसूस नहीं हुई? डर नहीं लगा? Insecurity नहीं हुई? Hafiz said, I was just interested in playing and nothing else. मुझे सिर्फ खेलना अच्छा लगता था और कुछ नहीं. आई वॉज मोस्ट इंटरेस्टेड इन फनी प्रैंक्स. और तो और गेम्स के अलावा और किस में इंटरेस्टेड था? फनी प्रैंक्स में. प्रैंक का मीनिंग तो सब जानते हो. वन डे आई डिड नॉट वॉन्ट टू स्टडी सो आई क्रिएटेड अ डिस्ट्रेक्शन. फॉर वन होल आवर वी प्लेड चोर पुलिस. एक दिन मेरा पढ़ने का मन नहीं था, मैंने डिस्ट्रैक्शन किया और हम एक घंटे तक चोर पुलिस खेलते रहे. एवरी सैटरडे वी वर अलाउड टू गो इन टू टाउन टू सी अ मूवी. सो व्हाट आई वांट टू डू वाज
have no lunch and collect money from 40-50 students and run and buy the tickets. On my way back, I would eat to my heart's content. क्या करता वो? Every Saturday, they were allowed to go to the town and see the movie. ज़्यादातर hostels में ये परमिशन मिलती है कि सैटरडे को जाकर आप मूवी देख सकते हैं. देन दैट डे ही वुड हैव नो लंच, वो लंच नहीं करते थे. अपार्ट फ्रॉम इट ही वुड कलेक्ट मनी फ्रॉम 40-50 स्टूडेंट्स, रन एंड बाय द टिकट्स, और जाकर टिकट खरीद लाते थे मूवी के. और जब वो वापस लौटते ऑन हिज वे बैक ही वुड ईट टू हिज हार्ट कंटेंट, पेट भर के खाना खाते थे. आई यूज टू बी द लीडर ऑफ द गैंग, और तो और गैंग का लीडर हुआ करता था मैं. आई वुड हैव गैंग फाइट्स एंड प्लान स्ट्रेटेजीज, और तो और गैंग फाइट हुआ करती थी, स्ट्रेटेजीज प्लान किया करते थे. स्ट्रेटेजीज मीन्स प्लानिंग. Strategies means methods of winning. Fights. Even all the players, even they make their strategies how they are going to win in the game. So he also made plans. और चोर पुलिस का मीनिंग तो तुम्हें आता होगा. इट इज अ गेम विच इज प्लेड बाय यंग चिल्ड्रन. सो चिल्ड्रन जनरली प्ले दिस गेम ऑफ चोर पुलिस. दीज थिंग्स यूज्ड टू इंटरेस्ट मी मोर देन एकेडमिक्स. ये सारी चीज़ों में एकेडमिक्स यानी स्टडी के कंपैरिजन में ये सारी चीज़ें मुझे ज़्यादा अट्रैक्ट करती थी. Students used to book my textbooks for the following year because they were almost brand new. I probably opened them one day before exams. This is the thing. He is so open to heart, so pure. He never reveals anything. He is saying himself. He is not keeping any secret with him. वो क्या कह रहे हैं कि मेरी टेक्स्ट बुक नेक्स्ट ईयर के लिए, अगले साल के लिए बच्चे पहले ही बुक कर लेते हैं कि भाई अगले साल तेरी बुक हमें लेनी है. द रीज़न इज देयर दैट दे वर ऑलमोस्ट ब्रैंड न्यू. बुक खोलता ही नहीं था मैं. एंड ही यूज टू ओपन दैम वन डे बिफोर द एग्जाम, दैट्स ऑल. एंड देयरफॉर द बुक्स रिमेन न्यू फॉर द होल ईयर. एंड देयरफॉर other children used to book them for the next year. So he is not keeping anything secret. कि बच्चे इसकी books book कराने में सबसे पहले interested रहते थे.